Welcome to Learn Short and Typing with विकास सर। दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स आपके लिए अच्छी न्यूज़ है। दिल्ली टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट में वैकेंसी निकली है। वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। इसमें क्या क्या इसमें क्वालिफिकेशन है, क्या इसमें कब एग्जाम है, कब से स्टार्ट होंगे। सो बी रेडी, स्टार्ट। ये आपकी ओपनिंग डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे 10 नवंबर, यानी कि कल। कल से क्लोजिंग डेट होगी 30। ओके। उसके बाद ये इसमें हमारी नॉमिनेचर पोस्ट है आपकी ग्रुप सी की है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जेओ। एंड सेकंड है ऑफिस असिस्टेंट डाटा एंट्री ऑपरेटर। ग्रुप सी की पोस्ट है। आप जनरल की देख सकते हैं 20, ओबीसी की 13 है, एससी की अलग है, एसटी की अलग है। नंबर ऑफ पोस्ट आपका डिफरेंट डिफरेंट टाइप में। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट लेवल 2 की पोस्ट है। एंट्री पे 19,900 पे स्केल रहेगा इसका। एसेंशियल इसमें क्या रहेगा, बैचलर डिग्री रहेगी आपकी, यानी कि बीए हो, बीकॉम हो, कुछ भी हो आपकी। उसके सेकंड पॉइंट क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट होएगा आपका। टाइपिंग टेस्ट में आपकी 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश की, और 30 वर्ड पर मिनट की हिंदी की होनी चाहिए, और कंप्यूटर पे होनी चाहिए आपकी। ये इसमें ब्रैकेट में डाला हुआ है 35 वर्ड पर मिनट, 30 वर्ड पर मिनट कोरस्पोंडेंट टू 10,500 की डिप्रेशन पर आवर। ये के डी पी एच का यहाँ पे मीनिंग क्या होता है, की डिप्रेशन पर आवर, यानी कि 1 आवर में आपको 10,500 बार की डिप्रेशन होना चाहिए। और रिस्पेक्टिवली आपकी जो हिंदी का रहेगा 9,000 की डिप्रेशन पर आवर रिस्पेक्टिवली ऑन एन एवरेज ऑफ 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड, यानी कि जो 5 की डिप्रेशन होगा, 5 लेटर का एक वर्ड आपको दिया जाएगा। एज लिमिट होगी फॉर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की 32 ईयर्स, यानी कि कुछ बच्चे सोचते हैं कि 25 की एज है, 28 है, 30 है। आपकी ऑल ओवर 32 की एज रहेगी इसमें। सेकंड क्या होता है, ऑफिस असिस्टेंट की डाटा एंट्री ऑपरेटर की लेवल 4 की जॉब आपकी। इसमें फर्स्ट थी आपकी 19,000, अब इसमें 25,500 सेवंथ पे स्केल का। इसमें भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री रहेगा, यूनिवर्सिटी एटलीस्ट 2 इयर्स ऑफ रेलिवेंट एक्सपीरियंस लेवल 2 का, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में हो, इंस्टीट्यूशन में हो। इसमें आपका 2 इयर्स का एक्सपीरियंस माना मांगा हुआ, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में हो, उस फर्स्ट वाली में नहीं है। इसमें भी आपके 35 की स्पीड है इंग्लिश की, और हिंदी की आपकी हिंदी की 30 की है, तो सेम ही है। इसमें आपकी एज लिमिट रहेगी 35 ईयर्स। सेकंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये आप देख सकते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन इसमें क्या रहेगा, देखो इसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए जनरल अवेयरनेस फर्स्ट, जनरल अवेयरनेस एंड जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग एबिलिटी, अर्थमेटिक, न्यूमेरिकल एबिलिटी, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि अर्थमेटिक ही मैथमेटिक्स आएगा आपका, कोई एडवांस मैथ नहीं आएगा इसमें। ओके। नेक्स्ट आपका क्या रहेगा, द एग्जामिनेशन इज रिटन टेस्ट सीबीटी क्वेश्चन विल बी इंग्लिश ओनली, ये सिर्फ इंग्लिश में आएंगे। नेगेटिव मार्किंग होगी 0.25 मार्क्स विल बी मेड फॉर ईच रो मल्टीप्लाई क्वेश्चन आंसर। सेकंड क्या, देयर इज नो प्रोविजन ऑफ प्री इवैल्यूएशन रीचेकिंग ऑफ आंसर शीट्स, एक्सपीरियंस ये आप खुद देख सकते हैं। कोर्सपोंडिंग आप खुद रीड कर सकते हैं इसको। उसके बाद सिलेबस में देख लेते हैं, सिलेबस में क्या क्या आएगा। जनरल नॉलेज में जैसे करंट इवेंट्स, नेशनल इंटरनेशनल, हिस्ट्री, पॉलिटी, कॉन्स्टिट्यूशन, स्पोर्ट्स, आर्ट एंड कल्चर, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, एवरीडे साइंस, साइंटिफिक रिसर्च, नेशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूशन, हायर एजुकेशन सिस्टम यूसीजी एंड AICTE रेगुलेशन, जनरल फाइनेंशियल रूल्स, फंडामेंटल रूल्स एंड सर्विस रूल्स, जनरल ऑफिस प्रोसीजर्स। इसमें जनरल अवेयरनेस में फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको पहले से ही दे रखा है कि हम यहाँ यहाँ से क्वेश्चन आपको पुट कर सकते हैं। सेकंड आपका जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में से वर्बल एंड नॉन वर्बल रीजनिंग होती है, एनालॉजीज, सिमिलरिटीज, डिफरेंसेस, स्पेस विजुअलाइजेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग, एनालिसिस, जजमेंट, डिसीजन मेकिंग, विजुअल मेमोरी, डिस्क्रिमिनेशन, ऑब्जर्वेशन, रिलेशनशिप, कॉन्सेप्ट, अर्थमेटिक रीजनिंग,
verbal and figure classification, arithmetical number series, etc. ये आपके सिलेबस में आएंगे रीजनिंग में। सेकंड क्या, अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी में सिंप्लीफिकेशन आएगा आपका, यानी कि मैथमेटिक्स का क्या रोल रहेगा, डेसिमल्स आएगा, डाटा इंटरप्रिटेशन, फ्रैक्शंस का एलसीएम, एचसीएफ, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, परसेंटेज, एवरेज, प्रॉफिट एंड लॉस, डिस्काउंट, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, mensuration, time and work, time and distance, tables and graphs, etc. ओके। सेकंड क्या होता है, इंग्लिश लैंग्वेज में क्या आएगा का, कॉम्प्रिहेंशन, वोकेबलरी, ग्रामर, सेंटेंस स्ट्रक्चर आ सकते हैं, सिनोनिमस, एंटोनिमस, यूजेस ऑफ वर्ड, वर्ड को कैसे हमने यूज करना है। रिटन टेस्ट कंप्यूटर आपका द रिटन टेस्ट सीबीटी विल बी कंटेन ऑब्जेक्ट, यानी कि ये आपका कंप्यूटर पे होगा, मल्टीप्लाई सोर्स क्वेश्चन होंगे फ्रॉम द अबाउट द सिलेबस। ओके, जो आपके जो सिलेबस हमने ऊपर आपको काउंट करवाया उसके ही अकॉर्डिंग होगा। स्किल टेस्ट होएगा, द कैंडिडेट हु ऑब्टेन द क्वालिफाइंग मार्क्स इन द रिटन टेस्ट में सीबीटी हैज बीन द यूनिवर्सिटी ओनली बी कॉल्ड द स्किल टेस्ट, यानी कि स्किल टेस्ट के लिए आपको यूनिवर्सिटी अपने आप ही कॉल करेगा या आपको एडमिट कार्ड को इशू करेगा। द स्किल टेस्ट विल बी क्वालिफाई नेचर, स्किल टेस्ट ओनली क्वालिफाई नेचर होगा। ओके, नोट में क्या, देयर विल बी सेपरेट रिटन टेस्ट एंड स्किल टेस्ट फॉर ईच पोस्ट, हर पोस्ट का आपको एक सेपरेट रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट अलग अलग होगा। आप दोनों भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, जिस भी आपको सुटेबल लगता है, जो भी आपको सुटेबल लगता है। कंटेंट्स ऑफ द सिलेबस फॉर रिटन टेस्ट आर सेम फॉर द पोस्ट जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट, यानी कि जो कंटेंट है वो रहेगा आपका बिल्कुल सेम ही रहेगा। However, the difficulty level of test will be different for each post. डिफिकल्ट जो लेवल रहेगा आपका each पोस्ट के लिए अलग अलग रहेगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स ये आप देख सकते हैं आपके जनरल के 40%, ओबीसी 35। उसके नेक्स्ट देख लेते हैं हम द क्राइटेरिया, ये स्किल टेस्ट आपका जो हमने आपको बताया, ये आपका एज रिलैक्सेशन है अदर एग्जाम की, जस्ट की एग्जामिनेशन फीस होगी, मोड ऑफ पेमेंट की आपकी 1500 होगी जनरल ओबीसी की कैटेगरी के लिए। पीडब्ल्यू डी ईडब्ल्यूएस एक्स सर्विसमैन एससी एसटी कैंडिडेट की 750 रुपीज रहने वाली है। एप्लीकेशन फी विल बी एक्सेप्टेबल थ्रू ऑनलाइन, ओनली ऑनलाइन होगी। वो क्या, www डॉट आप फॉर्म फिल कर सकते हैं www.dtu.ac.in फ्रॉम द टाइम टू, देख सकते हैं आप। जनरल इंस्ट्रक्शन फॉर कैंडिडेट, ये इंस्ट्रक्शन आप खुद रीड कर सकते हो, आप हमें रीड करने की जरूरत नहीं रहेगी। जो मेन जो इम्पोर्टेंट जो चीजें थी मैंने आपको ऊपर डिस्कशन कर दी है। सो आप इसको इस फॉर्म को फिल कीजिए, जल्दी से जल्दी फॉर्म फिल कीजिए, कल ये आपकी स्टार्टिंग हो जाएगी। और जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हर रोज आपको डेली की डेली आपको अपडेट मिल सके। थैंक यू।